बहुत सारे जाम जूम लगने के बाद अभी पहुंचा हूं मैं रोड। गाइस जाम का ये फेवरेट स्टेशन है। हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू अ न्यू ब्लॉग। कैसे आप सब लोग? उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग अच्छे होंगे और एक नए दिन की शुरुआत आज हो चुकी है। मतलब अभी बजे हैं 7। अभी फ़िलहाल जाता हूं बाहर क्योंकि अभी मुझे करना है टायर चेंज। हो सकता है मुझे रोडू जाना पड़े नानू को लेके, क्योंकि नानू है बीमार, नानू के पैर सूजे हुए हैं तो नानू को लेना पड़ेगा रोडू। अगर नानू जाएंगे तो, अगर ना जाएंगे, क्योंकि नानू के मूड पे डिपेंड करता है नानू जाएंगे कि नहीं जाएंगे। तो अभी फ़िलहाल मैं जाता हूँ, सबसे पहले टायर बदलने ही जाता हूँ। तो निकलता हूँ अभी यहाँ से और आपको भी दिखाता हूँ क्या सीन है। टायर बदलना पड़ेगा अभी सुबह सुबह। गाइस तो ये है आज की रिपोर्ट। अभी फ़िलहाल टायर चेंज करना है मेरे को, ये वाला टायर लगाना है तो ये कंप्लीट कर देता हूँ पहले। गाइस तो टायर बदल दिया है, दो जैक लगा के बदलना पड़ा। ये एक काम नहीं कर रहा था पहले, फिर वो लगाया, फिर अब दोनों उतारने पड़ेंगे, दोनों ही थोड़े थोड़े सहारा करके लगाई। ये वाला टायर निकाल के हमने इधर लगा दिया, ये इधर लगा दिया अपने काम में। ओह माय गॉड, मिट्टी कैसी फंसी हुई अंदर। तो अभी फ़िलहाल अपने काम निपट चुके हैं। अब ये सारा सामान समेटते हैं, फिर निकलते हैं घर, नहा धो के फिर निकलेंगे रोडू। हो चुका हूँ रेडी और नानू होने लगे हुए तैयार। अभी फ़िलहाल मुझे दे दी है बर्फ़, वो पकड़ानी है सीमा में दीदी के घर। पता नहीं क्या क्या करते रहते हैं। बर्फ़ लाई थी ना जो चांशल से, वो आज भी बची हुई है फ्रिज में बचा के, अब भेज रहे दीदी के थे। तो अभी फ़िलहाल यहाँ से निकलता हूँ मैं। ये थैला रहा अपना, ये ले लिया, अब जाता हूँ गाड़ी के पास। गाइस तो मैं बैठ चुका हूँ गाड़ी में और गाड़ी भी कर दी है स्टार्ट। मेरे साथ नानू भी आ गए। नानू के ना पैरों में दर्द है तो नानू को ले जाता हूँ मैं हॉस्पिटल। नानू के ना पैरों में बहुत दर्द होती है। पहले जब चलते हैं नानू थोड़ा ज़्यादा ही चल लेते हैं, कभी कभी तो ज़्यादा ही दर्द हो जाती है और सूज जाते हैं, वो स्वेलिंग हो जाती है। तो दिखाते आज नानू को। मैं पहुंचने वाला हूं चढ़गांव और यहाँ पे ना चारों तरफ रोड के बिल्कुल हरियाली ही हरियाली हो गई है। ये देखो, वाह वाह वाह। क्योंकि कुछ दिन पहले तो नहीं आई थी, आजकल बहुत ही ज़्यादा हरियाली हो गई है। ये देखो, इधर से सारे में हरियाली हरियाली है। चढ़गांव पहुंचते ही मतलब सीधा हमारा सामना जाम से, मतलब इस पुल पे ना इतना जाम लगता है, इतना जाम लगता है क्या ही बताऊं। तो अभी फ़िलहाल खुल गया है ये टिप्पर भी, जितने में मैंने फ़ोन उठाया उतने में जाम खुल गया। तो अभी फ़िलहाल जाते हैं आगे की तरफ। वेलकम टू चढ़गांव बाज़ार। बस वाले मुझे जाने दे, मैं निकल जाता हूँ, फिर आप बिठाते रहना सवारियाँ। आगे हम लोगों से पहले चला हुआ है टिप्पर, ये लगाएगा जाम, क्योंकि इसे ना यहाँ पे रोड बहुत ही टाइट है, कंजस्टेड रोड है, तो इस वजह से इसको दिक्कत हो जाती है थोड़ी सी। क्योंकि पार से भी हुई पुल पे, अब इधर आगे भी बहुत टाइट जगह है और अभी ऑफिस टाइम होता है ना ये, तो इस टाइम पे जाम बहुत लगता है। ये लो जी अंकल जी क्या कर रहे हैं। हैप्पी भैया। बस इतना ही है अपना चढ़गांव बाज़ार। 1 मिनट के अंदर अंदर ये मार्केट ख़त्म हो जाती है। जिस जाम की हम बात कर रहे थे बस 2 मिनट पहले, वही जाम हमें अब मिल चुका है। पीछे देखो आप, मेरे पीछे बस ही बस लगी हुई है, आगे भी गाड़ियाँ ही गाड़ियाँ। और टिप्पर को निकलने के लिए थोड़ी मुश्किल होती हुई
बाकी फ़िलहाल इतना ही। अभी करते हैं वेट कब तक जाम खुलता है। ये देखो आगे एक गाड़ी फंसी हुई है टिप्पर के साथ। निकली निकली निकली। गुड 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 गुड। निकालो निकालो निकालो। इतना लंबा जाम लगा हुआ है गाइस, मैंने उम्मीद नहीं की थी। अभी भी गाड़ियाँ निकल ही रही है, मैं बता रहा था थोड़ी देर पहले, तो अभी वो सच हो चुका है। तो फिलहाल इंतज़ार करना पड़ेगा, वो पता नहीं कब तक। ये देखो पीछे गाड़ियाँ और आगे भी निकल चुकी है, तो मैं भी निकल जाता हूँ अब। लगता है जाम ही जाम देखने को मिलेगा पूरा दिन। इतना जाम लग रहा है ना, इतना जाम लग रहा है। ये देखो आगे लास्ट गाड़ी बस, स्कूल की दो बस, मेरे पीछे भी स्कूल बस। ओह माय गॉड, ये देखो मेरे पीछे स्कूल बस लगी हुई, ये रही। और इधर से भी इन्होंने जाम लगा दिया है। मतलब यहाँ पे ना परे रुकना चाहिए बंदों को, तब यहाँ पे ठीक रहता है। अगर अरे आ जाएंगे तो जाम लग जाता है, ना इधर वाली गाड़ी निकल सकती ना उधर वाली, तो ये चक्कर है। बाकी फ़िलहाल इंतज़ार करते रहते हैं। और जाम, और ऐसे ऐसे जाम कहीं लगेंगे तो हम तो पहुँचते नहीं हैं आज टाइम से हॉस्पिटल। इतना जाम तो मैंने आज तक नहीं देखा लगते हुए। इधर सीज़न टाइम में लगता है, पर आजकल तो लगना नहीं चाहिए था। गाइज जाम का ये फेवरेट स्टेशन है, मतलब कहीं जाम ना लगा हो तो यहाँ तो लगता ही लगता है जाम। आज भी सेम वो नहीं किया है, मतलब सेम चीज़ हुई है। आज भी हम लोगों को डिसअपॉइंट नहीं किया है इस जगह ने। आज भी जाम लगा है और बहुत ही अच्छा जाम लगा है। ये देखो कितना घना जाम लगा हुआ है, ऐसे गाड़ियाँ चिपकी हुई सारी। अब पता नहीं कौन निकलेगा, कहाँ से निकलेगा। सारे आ चुके हैं इकट्ठे, ऊपर से भी, आगे से भी, इधर वाले भी। अब कुछ ने इधर जाना है, कुछ ने इधर जाना है, कुछ ने ऊपर जाना है। पता नहीं कैसे कैसे फंस चुके हैं। अब शायद इंतज़ार ही इसका सॉल्यूशन है, तो करते हैं थोड़ी देर इंतज़ार। मैं सिर्फ बडियारा के इस पुल तक पहुंचा हूं अभी तक। मतलब मुझे लगभग 20 मिनट हो चुके हैं यहाँ से। मतलब ऐसे ऐसे चलते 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 बहुत टाइम लग रहा है आज तो। रोडू पहुँचने में 10 बज चुका है यहीं पे। फाइनली बहुत सारे जाम जूम लगने के बाद अभी पहुँचा हूँ मैं रोडू। अब यहाँ पे नानू के हॉस्पिटल तक पहुँचते पहुँचते पता नहीं और कितने जाम मिलेंगे, पर चलो थोड़ा सा ही लेट हुआ अभी निकलते हैं यहाँ से जल्दी नानू के हॉस्पिटल दवाई लेने। और अभी पहुँचा हूँ यहाँ पे, नानू की दवाइयाँ ले चुका हूँ सारी, जो दवाइयाँ नानू को लग रही थी। अभी फ़िलहाल रोडू में इतनी गर्मी हो रही है ना, बहुत ज़्यादा गर्मी है यहाँ पे। तो अभी फ़िलहाल सीन कुछ ऐसा है कि नानू गाड़ी में बैठे हुए, मैं आया था दवाई लेने, तो मुझे लगा इधर गाड़ी लगाने को जगह नहीं मिलेगी, तो गाड़ी तो उधर ही छोड़ दी, फिर मैं आ गया था। तो अभी फ़िलहाल जाता हूँ गाड़ी के पास, फिर गाड़ी को लेके अरे कोई आ जाता हूँ और निकलूँगा। तो इधर लगाई अपनी गाड़ी कैसे कैसे एडजस्ट करके। ओहो, अब अंदर घुसने में दिक्कत हो जाए। ये नानू को पकड़ा देता हूँ सामान पे। निकल चुके हैं हॉस्पिटल से, अभी जाना है पीछे, क्योंकि नानू को मन कर रहा है फिश खाने का, मतलब मछली खाने का। तो नानू को लेना पड़ेगा मछली खाने। अब नानू का मन नहीं मार सकते ना। तो अभी फ़िलहाल इधर बहुत भीड़ लगने वाली, क्योंकि कुछ टाइम में मेला है यहाँ पे रोडू का, जो कि काफ़ी फेमस होता है। तो इस चक्कर से ऐसा हो रहा है यहाँ पे, इसलिए भीड़ इतनी लगी होती है ना। ओ माय गॉड, ओ माय गॉड, ओ माय गॉड, ओ हो।
हमें जाने दीजिए, नानू को पीछे, बस फिर लगेगा जाम। पता नहीं आज का दिन कैसे निकलेगा। पहले पहुंच जाता हूं मैं होटल, हॉस्पिटल से तो आ गया हूं। तो हम लोग निकल चुके हैं रोडू से, और नानू को ना मैंने अभी नहीं खिलाई है मछली, क्योंकि यहाँ पे अलाउड नहीं है मतलब गाड़ी लगाना, तो नानू ज़्यादा दूर चल नहीं पाएंगे। तो जितनी देर में मैं गाड़ी लगा के आऊँगा नानू के पास, उतनी देर में सारा काम गड़बड़ हो जाएगा। तो इस चक्कर से मैं सोच रहा हूँ कि नानू को मैं चढ़गांव में ही खिलाऊँगा। और यहाँ से फ्राइड मैंने ले लिए, फ्राइड फ़िश नानू के लिए। तो फ़िलहाल निकलते हैं रोडू से। यहाँ पे गर्मी बहुत ज़्यादा है, जो कि सहन नहीं हो रही है मेरे से। तो इस चक्कर से सबसे मेन रीज़न तो यहाँ से जल्दी जाने का यही है कि मेरे को गर्मी लग रही है बहुत ज़्यादा। फ़िलहाल निकलने का प्लान बन चुका है, निकल ही चुका हूँ। तो निकलने गाड़ी का मतलब टायर टूर बनवा दिया है, ये देखो मस्त बन चुका है। अभी ये बनवा के अब निकलना है यहाँ से आगे। देखते हैं, नानू खाना खाएंगे तो खाना खिलाऊंगा, वरना अगर घर में खाएंगे तो घर ले जाऊंगा। चढ़गांव बस स्टैंड में, और इधर ना बाज़ारों में इतनी गर्मी हो चुकी है ना, मैं आपको बता भी नहीं सकता। और मज़े की बात यह है कि नानू आगे वेट कर रहे हैं मेरा, मैं आगे यहाँ। ओह, ये भीड़ लगी है यहाँ पे, कोई जादूगर आया हुआ है आज, तो उसका जादू देख रहे हैं सारे लोग। और मैं जाता हूँ अब घर को, क्योंकि गर्मी से हो चुकी है मेरी हालत ख़राब। और नानू को लंच वगैरह करवा दिया, दवाई ला ली, सारे काम नानू के कंप्लीट हो चुके हैं। अब सीधा घर निकलना है। देखो गाइस, हाँ जी, मतलब जादू देखने लगे हुए सारे लोग, ठीक ठाक रश पड़ा हुआ है जादू देखने के लिए। तो अभी फ़िलहाल मैं जा रहा हूँ नानू के पास। नानू कर रहे मेरा गेट के पास वेट। तो अभी जाने का मांगता है। ये है मेरी क्लासमेट दीपू। दीपू हाय कर। हाय शाम को देखिए व्लॉग। बैठ चुके हैं गाड़ी में, अब हम लोगों ने निकलना है घर। ओह माय गॉड, यहाँ पे गाड़ियाँ हर कैसे चलती है गाइस। HP 10 में तरीके से नहीं चलती है गाड़ियाँ, हर कोई हर कहीं से निकल जाता है। तो अभी अपन भी निकल गया है घर को। फ़िलहाल निकल जाता हूँ मैं भी, बस इतना सा ही अभी तक के लिए। बाकी घर में जाके देखते क्या सीन बनता है। ये कौन सी गाड़ी है? अरे वाह, बड़ी मस्त ट्रैक से नई नई गाड़ियाँ आ रही है शहर में। पहुँच चुका हूँ घर पे, और अभी क्या काम है मुझे, अभी स्मार्टफोन रखता हूँ, ये वाले कपड़े चेंज करता हूँ, मोटे मोटे कपड़े पहनता हूँ। और क्या काम है? और तो फ़िलहाल कोई काम नहीं है। मैं आ गया हूँ घूमने, और ये गाड़ी तो गोलू वाली लग रही है? आज तो चांशिलवासी पहुंच चुके हैं यहाँ पे। ओहो हो, बंदे तो बड़े जोश में लग रहे हैं चांशिल से। ओहो हो, चांशिलवासी, ओ पत्थर पे चढ़ा दिया टायर, ओए आगे कर दे। ठीक है, ऐसा क्या लोड है लाया हुआ? तो वक्त हो गया शाम का, गोलू वगैरह भी आ गए चांशिल से अपनी फूड वैन लेके। आजा भाई बाहर। ढाबे वाले पहुंच चुके हैं। हाँ गोलू, कैसा है? बढ़िया बढ़िया। तो अभी तो मैं आ चुका हूँ घर पे, और मेरी कमर भी दर्द हो रही है। अभी बन रहा है खाना, नानू है सोए हुए, तो खाने का इंतज़ार करना पड़ेगा। कितनी देर में बनेगा भाई खाना? 5 मिनट। 5 मिनट में हमारा खाना बन जाएगा। फिर खाना फिर रेस्ट करेंगे। आज बहुत गर्मी में गया था, इस वजह से मेरा सर दर्द कर रहा है बहुत ज़्यादा। तो मैं आ गया हूँ अपने रूम पे, और
मतलब सारे काम निपटा दिया और थक के आज हालत बहुत ही ख़राब हुई है। तो इस ब्लॉग में इतना ही। इस ब्लॉग को करते हैं यहीं पे एंड। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये ब्लॉग बहुत पसंद आएगा। पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, और अगर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। और मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय।